गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण को स्वागत करछि मोजिद ता फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना नियुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण यह खबर भितर रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह भिडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन भिडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकईवा नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखर घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लाटेस्ट अपडेट हेल्पफुल भिडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ भिडियो आणु आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथमे। नंबर 1 आज राजधानी में खोली आउ 7टी आहार केन्द्र आज खोली राजधानी विभिन्न आहार केन्द्र तेरे पूर्व महामारी मार्च मासरू बंद रही भुवनेश्वर विभिन्न आहार केन्द्र आज खोलिबा बोली सूचना मिली एवं 4टी हस्पिटाल निकट में 5टी आहार केन्द्र चलुवा बोली राजधानी प्रमुख स्थान में बाकी 7टी आहार केन्द्र खोली तेरे बरमुंडा बस स्टैंड नुआपल्ली यूनिट 2 मालीसाही कल्पना छक मांचेस्पर मास्टर कैंटीन में 7टी जाक आहार केन्द्र आज खोली एवं यह पूर्व भली पूर्वाह्न 11टारू अपराह्न 3टा पर्यंत खोल एवं एम्स हस्पिटाल निकट में 2टी कैपिटल हस्पिटाल निकट में गोटे कलिंड हस्पिटाल गोटे एवं सम हस्पिटाल गोटे आहार केन्द्र खोली। नंबर 2 श्रीक्षेत्र हेब भिकारी मुक्त मानसिक व्यक्ति और भिकारी को उद्धार पाई आरंभ है अभियान विश्व प्रसिद्ध श्री जगन्नाथ मंदिर को प्रतिदिन छुट्टी आसती हजार हजार भक्त तेरे यह दृष्टि रखी राज्य सरकार कालिया दांड को भिकारी मुक्त करने को चेष्टा आरंभ कर तेरे गतकाल द्वितीय पर्याय भिकारी मुक्त अभियान आरंभ होइछि तेरे बाहर बुलुवा मस्तिष्क विकृत लोकों उद्धार एवं एमान को उद्धार कर उपयुक्त स्थान में रखा तेरे से आवश्यक सुविधा जोगे दिया जिला प्रशासन यह सूचना प्रदान कर। नंबर 3 कटक कालीपूजा मुतयन हेबे 15 प्लाटून पुलिस फोर्स दुर्गा पूजा भली कटक हेब कालीपूजा तेरे चलित वर्ष कालीपूजा को नहीं कटक डीसीपी सूचना देखते जे सहर विभिन्न स्थान में अस्थायी पोखरी करा विसर्जन एवं कालीपूजा सहर मुतयन हेबे 15 प्लाटून पुलिस फोर्स यह सब 50 अधिकारी नियोजित हेबे एने सूचना देते कटक डीसीपी प्रतीक सिंह। नंबर 4 राज्य में 3 लाख स्वास्थ्यकर्मी पाइबे टीका महामारी टीका राज्य में स्वास्थ्यकर्मी डाटाबेस प्रस्तुत होइछि तेरे राज्य में प्राय 3,02,708 स्वास्थ्यकर्मी टीका पाइबे एवं 2,95,349 स्वास्थ्यकर्मी तथ्य मिली तेरे देश में 98% स्वास्थ्यकर्मी तथ्य प्रस्तुत हो जाइछि एवं देश में 3.683 संस्था को स्वास्थ्यकर्मी तथ्य मगाई एवं 3,463 संस्था से स्वास्थ्यकर्मी तथ्य देइछन्ति तेरे 94% संस्था से डाटा दे सारी एवं टीका स्वास्थ्य और अंगनवाड़ी कर्मी डाटा आह्वान प्रसंग में एजे 98% स्वास्थ्यकर्मी अंगनवाड़ी कर्मी तथ्य देणे एने देइछन्ति स्वास्थ्य विभाग अतिरिक्त सचिव प्रदीप्त महापात्र। नंबर 5 राज्य में कमिब पारद स्तर बढ़िबा शीत पुणी बढ़िबारे महामारी संक्रमण ओडिशार केतेक स्थान में शीत अनुभूत होगाकू लागलानी एवं वर्तमान ओडिशार आभ्यंतरीण केतेक स्थान में शीतर प्रादुर्भाव अनुभूत होगाकू लागलानी एवं केतेक स्थान में सर्वनिम्न तापमात्रा आज स्वाभाविक ठारू 2 डिग्री कम को खसी एवं उपकूल एभली सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत होई पारे बोली आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना प्रदान कराଯାଇଛି तेरे आगामी 5 दिन पर्यंत एपरी तापमात्रा जारी रहिबो एवं नवेम्बर 5 तारिख आहरी सर्वनिम्न तापमात्रा अनुभूत हेब तेरे पारद स्तर तलको खसिब एवं आहरी मध्य शीत बढ़िबो एवं एपरी समय सर्वनिम्न तापमात्रा महामारी संक्रमित संख्या मध्य आशंका कराइछि। नंबर 6 एससीबी हॉस्पिटल हेब पोस्ट महामारी मैनेजमेंट एससीबी हॉस्पिटल हेब पोस्ट महामारी मैनेजमेंट तेरे एससीबी डाक्तरखाना पोस्ट महामारी मैनेजमेंट और रिसर्च पर डीएमईटी और स्वास्थ्य विभाग को एक प्रस्ताव दी तेरे प्रस्तावित पोस्ट महामारी मैनेजमेंट एवं रिसर्च सेंटर महामारी परवर्ती रोगर गवेषणा और निराकरण और चिकित्सा आदि संपर्क में विभिन्न पदक्षेप नियाजिब तेरे एमतीक मेडिकल कॉलेज विशेषज्ञ मानक समेत ग्रामांचल डाक्तर मानक पोस्ट महामारी मैनेजमेंट संपर्क में विभिन्न परामर्श आदि नहीं पारिबे बोली सूचना मिली। नंबर 7
महामारी टीका को नहीं आसिला भारतवासी बहुत बड़ खबर। सारा विश्व में प्रस्तुत चली अधिकांश महामारी भाइरस टीका 2टी डोज रे बजार को उपलब्ध हेब। तेबे महामारी ठारू संपूर्ण मुक्त और शरीर में प्रतिरक्षा शक्ति बढ़ावा हेले 2 थर टीकाकरण करने को पड़ो एवं अग्रिम बजार प्रतिबद्धता एक विश्व भारत विश्लेषण में यह प्रकाश पाई जे यह डोज किणवा क्षेत्र में केवल अमेरिका आगे अच्छी। तेबे सूचना अनुसार अमेरिका 81 कोटी डोज पूर्व ऑर्डर करने सह 1.6 बिलियन डोज अधिक पाइबाकू चेष्टा करुछि। तेबे सूचना अनुଯାୟୀ अनेक उच्च और मध्यम आय देश अक्टोबर 8 तारिख सुधा 3.8 बिलियन डोज बुक कर सारी एवं यह व्यतीत आउ 5 बिलियन डोज पर प्रस्तुति चली। तेबे भारत मध्य महामारी टीका क्षेत्र में भारत एक बड़ पदक्षेप नहीं एवं 60 कोटी डोज किणवा प्रस्तुति चलता बेले 1 बिलियन टीका पाइबाकू चेष्टा चलाई एवं यही टीका प्रस्तुत क्षेत्र में भारत मध्य आगे अच्छी। नंबर 8 राज्य पुणी 9 जनक महामारी मृत्यु। राज्य पर दुख खबर। राज्य पुणी 24 घंटा मध्य पुणी 9 जनक महामारी मृत्यु घटी जहाँफल राज्य में मोट मृत्यु संख्या 1340 को वृद्धि पाई। एने राज्य सूचना लोक संपर्क विभाग पक्षर सूचना प्रदान कर तेबे विभाग द्वारा देइथिबा सूचना अनुसार मृतक मानक मध्य सुंदरगढ़ जिलूर 3 जन रही बेले भुवनेश्वर जड़े रही एवं यह व्यतीत संबलपुर कंधमाल कटक पुरी और सुवर्णपुर जिलूर जन लेखा प्राण हरता जमापड़ी। नंबर 9 2021 मध्य भाग आड़ को आसीपे कोभैक्सिन महामारी वैक्सीन को बाहर करने विश्वर अनेक देश लगी। तेबे देश में मध्य कोभैक्सिन परीक्षण एवं प्रस्तुति आगे चली एवं यह भारत बायोटेक नामक कंपनी विकसित करुछि। तेबे भारत बायोटेक यह वैक्सीन को 2021 मध्य भाग आड़ को बजार को छाड़ापी योजना करुवा जमापड़ी। जदि सरकार तरफ अनुमति मिले तेबे यह योजना मुताबक समय मध्य बजार को छड़ा पार भारत बायोटेक जड़े वरिष्ठ अधिकारी यह सूचना प्रदान करिसेंती। नंबर 10 आसिला पक्काहर को नहीं बहुत बड़ खबर। एबे आसिला पक्काहर को नहीं बहुत बड़ खबर जहाँकि आपण मानक एक खबरटी हेल्पफुल हेब। तेबे पुणी नवेम्बर मासरे द्वितीय फेज्र पुणी समस्त योग्य परिवार को मिलवाक जाऊँगी पक्काहर जहाँकि आपण को 1,30,000 टंका पर्यंत सहायता राशि। तेबे राज्यर समस्त पंचायत रे अनेक हिताधिकारी को सही पक्काहर कि प्रधानमंत्री आवास योजना घर मिल सारी एवं बाकी जो मन लिस्ट नाम था यदि आपन को पर्यंत से पक्काहर मिलनी तेबे आपन को ही नवेम्बर मासरे पुणी आपन को पुणी पक्काहर मिलवाक जाऊँगी जहाँकि आपण मानक बहुत बड़ खुशी खबर। नंबर 11 हाईकोर्ट को गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति प्राप्त बयस पुओ किंबा झील मैंने निज पसंद रे जेकोसी व्यक्ति रहीपारे। अलाहाबाद हाईकोर्ट तांकर एक गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति कहते प्राप्त बयस पुओ किंबा झील मैंने निज पसंदर जेकोसी व्यक्ति रहीपारे एवं सेमान जीवन हस्तक्षेप कर कार अधिकार नहीं बोली अलाहाबाद हाईकोर्ट निष्पत्ति शुणाई। एवं आहरी हाईकोर्ट कहते स्वतंत्र विवाह अधिनियम अनुଯାयी जो मैंने द्विज धर्म अनुसरण करती से माने सेमान धर्म परिवर्तन न करी सेमान विवाह जीवन को परिवर्तन करें एवं यही नियम समस्त धर्मर अनुगामी मानक प्रযোज्य बोली हाईकोर्ट कहते। नंबर 12 एथर दीपावली रे फुटिबा बाण दुकानी को मिलिबा लाइसेंस। कटक रे खोलिबा बाण दुकान। तेबे कटकवासी पालन करेंगे आलोकर पर्व दीपावली। तेबे डीसीपी ऑफिस को लाइसेंस नहीं व्यवसायी बाण दुकान खोली पारे। तेबे क्योंटी बाण दुकान हेब ताहा स्थिर हेब एवं बाण दुकान रे मास और सामयिक दूरता बाध्यतामूलक। तेबे महामारी कटकड़ा मध्य काली पूजा मध्य हेब। तेबे सूचना योग्य जे चलित वर्ष काली पूजा को नहीं कटक डीसीपी सूचना एवं दुर्गा पूजा भली कटक रे हेब काली पूजा। तेबे सहर विभिन्न स्थान में अस्थायी पोखरी करा विसर्जन एवं काली पूजा पर सहर नूतन हेबे 15 प्लाटून फोर्स। नंबर 13 आसिला सुना प्रेमी बहुत बड़ खबर बढ़िला सुना दर। तेबे गतकाली तुलन में आज 24 कैरेट सुनार दाम 10 ग्राम पिछा 10 टंका बढ़ी मात्र 24 कैरेट सुनार दाम 730 टंका ह्रास पाई। तेबे आज भारतीय बजार में 22 कैरेट सुनार दाम 10 ग्राम प्रति 49,210 टंका पहुंची बेले 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 51,940 टंका पहुंची रेकर्ड कर। तेबे ओडिशा राजधानी में एवं 22 कैरेट और 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 47,610 टंका और 51,940 टंका छुईची। तेबे देशर प्रमुख सहर मानक सुनार किछिटा परिवर्तन आसी। तेबे मुंबई में 22 कैरेट और 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 49,960 टंका और 50,960 टंका रेकर्ड होईची। तेबे नवा दिल्ली में 49,210 टंका और 51,000
940 ଟଙ୍କା ରହିଛି। ନମ୍ବର 14 ଆସୁଛି ରାସନ କାର୍ଡ଼ରେ ପୁଣି ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା। ଏବେ ବି ଆସିଲା ରାସନ କାର୍ଡ଼ଧାରୀଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ତେବେ ପୁଣି ଏହି ରାସନ କାର୍ଡ଼ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ରାଶି ବାବଦରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆର୍ଥିକ ସଙ୍କଟକୁ ଦେଖି ସରକାର ପୁଣି ଏଥିରେ 1000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ ଦେବା ପାଇଁ ସରକାର ଘୋଷଣା କରିସାରିଛନ୍ତି, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ଏବଂ ତା ସହିତ ଆପଣଙ୍କୁ ପୁଣି ମାଗଣାରେ ଚାଉଳ ଚଣା ପୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ଏବଂ ଏହା କେବେ ସେହି ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ରାଶି 1000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି, ତାହା ଏବେ ସରକାରଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ସ୍ପଷ୍ଟ ସୂଚନା ମିଳିନାହିଁ। ତେଣୁକରି ଆପଣମାନେ ଆଉ କିଛି ଦିନ ଅପେକ୍ଷା କରନ୍ତୁ। ନମ୍ବର 15 ଏଣିକି ଅନଲାଇନରେ ବୁକିଂ ହେବ କଲ୍ୟାଣ ମଣ୍ଡପ। ଏଣିକି ଅନଲାଇନରେ ବୁକିଂ ହେବ କଲ୍ୟାଣ ମଣ୍ଡପ। ତେବେ ଏନେଇ ବୟାନ ଦେଇଛନ୍ତି ଭୁବନେଶ୍ୱର ବିଏମ୍ସି କମିଶନର ପ୍ରେମଚନ୍ଦ୍ର ଚୌଧୁରୀ। ତେବେ ବିଏମ୍ସି କମିଶନରଙ୍କ ମତବ୍ୟକ୍ତ କରି କହିଛନ୍ତି ଯେ ମହାମାରୀ କଟକଣା କଡ଼ାକଡ଼ି ପାଳନ ମଧ୍ୟରେ କଲ୍ୟାଣ ମଣ୍ଡପ ଗୁଡ଼ିକ ପରିଚାଳିତ ହେବ ଏବଂ ମହାମାରୀ ନିୟମ ଉଲ୍ଲଂଘନ ନ କରି 50ରୁ 200 ଜଣ ଅତିଥି ଏଥିରେ ଯୋଗ ଦେଇପାରିବେ। ଏବଂ ଏହାଛଡ଼ା ବିଏମ୍ସି ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ପକ୍ଷରୁ ସାମାଜିକ ଦୂରତା ଓ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସୁରକ୍ଷା ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ ଗୁଡ଼ିକର ତଦାରଖ କରାଯିବ ବୋଲି ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ଏବଂ ସେପଟେ କଲ୍ୟାଣ ମଣ୍ଡପ ଖୋଲିବା ଦ୍ୱାରା କ୍ୟାରେଟିଂ ସର୍ଭିସ୍, ଇଭେଣ୍ଟ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ତଥା ବିବାହ ସମ୍ବନ୍ଧିତ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ବ୍ୟବସାୟିକ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଗୁଡ଼ିକ ଉପକୃତ ହୋଇପାରିବେ। ନମ୍ବର 16 ଆଜି ଉପନିର୍ବାଚନ ଦିବ୍ୟାଙ୍ଗ ପାଇଁ ହୋଇଛି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବ୍ୟବସ୍ଥା। ଆଜି ବାଲେଶ୍ୱର ସଦର ଓ ତିର୍ତ୍ତୋଲ ଉପନିର୍ବାଚନ। ତେବେ ଗତକାଲି ରାଜ୍ୟ ମୁଖ୍ୟ ନିର୍ବାଚନ ଅଧିକାରୀ ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀ କରି ନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ କରାଯାଇଥିବା ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବ୍ୟବସ୍ଥା ବିଷୟରେ ଅବଗତ କରିଛନ୍ତି। ତେବେ ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଆଜି ସକାଳ 7ଟାରୁ ମତାମତ ଆରମ୍ଭ ହୋଇ ସନ୍ଧ୍ୟା 6ଟାରେ ଶେଷ ହେବ। ତେବେ ଏହା ପୂର୍ବରୁ ପୋଲିଂ ବୁଥ୍ ଗୁଡ଼ିକ ସାନିଟାଇଜ୍ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଭୋଟରଙ୍କ ସୁବିଧା ପାଇଁ ବୁଥ୍ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ାଯାଇଛି। ଏବଂ ମତାମତ ପାଇଁ ମତାମତମାନେ ନିଜର ଆଧାର କାର୍ଡ଼, ପାସପୋର୍ଟ, ଡ୍ରାଇଭିଂ ଲାଇସେନ୍ସ ଦେଖାଇ ପାରିବେ। ଏବଂ ମହାମାରୀ ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କୁ ମତାମତ କେନ୍ଦ୍ରକୁ ନ ଆସିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଥିବା ବେଳେ ଥଣ୍ଡା, ଛିଙ୍କ ଓ କାଶ ହେଉଥିବା ଟୋକନ ନେଇ ଶେଷ ସମୟରେ ଭୋଟ ଦେବାକୁ କୁହାଯାଇଛି। ଏବଂ ମତାମତ ସମୟରେ ବୁଥରେ ଆଶାକର୍ମୀ ଓ ସ୍ୱେଚ୍ଛାସେବୀ ଉପସ୍ଥିତ ରହିବେ। ନମ୍ବର 17 ରାଜ୍ୟରେ ପୁଣି 1399 ଜଣ ମହାମାରୀ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ। ରାଜ୍ୟରେ ପୁଣି ଗୋଟିଏ ଦିନରେ 1399 ଜଣ ମହାମାରୀ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ ହେବା ପରେ ରାଜ୍ୟରେ ମୋଟ ସଂକ୍ରମିତ ସଂଖ୍ୟା 2,93,214କୁ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି। ତେବେ ସୂଚନା ଓ ଲୋକ ସମ୍ପର୍କ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଟ୍ୱିଟ୍ ଯୋଗେ ସୂଚନା ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଛି। ଏବଂ ରାଜ୍ୟରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା 2,77,564 ରୋଗୀ ସୁସ୍ଥ ହୋଇସାରିଥିବା ବେଳେ ଏବେ ସକ୍ରିୟ ମାମଲା 14,257 ରହିଛି। ତେବେ ଗତ 24 ଘଣ୍ଟା ମଧ୍ୟରେ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଥିବା 1399 ଜଣଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ 799 ଜଣ ସଙ୍ଗରୋଧରୁ ହୋଇଥିବା ବେଳେ 591 ଜଣ ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକ ବୋଲି ସୂଚନା ଓ ଲୋକ ସମ୍ପର୍କ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ଏବଂ ମହାମାରୀ ପଜିଟିଭ୍ ମାମଲା ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବା ପରେ ଏହି ବାବଦରେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଟେଷ୍ଟିଂ ଓ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଆବଶ୍ୟକତା ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଉଥିବା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ପ୍ରକାଶ କରାଯାଇଛି। ନମ୍ବର 18 ଆସିଲା ଏବେ ପିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଏବେ ଆସିଲା ପିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାର ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର, ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏହି ଖବରଟି ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେବ। ତେବେ ପୁଣି ଏହି ପିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନା ମାଧ୍ୟମରେ ପୁଣି ଏହି ମାସରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କିମ୍ବା ସମସ୍ତ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ପୁଣି ଏଥିରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ରାଶି, ଯାହାକି 2000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ। ତେବେ କେଉଁମାନେ ଏଥିରେ ଲାଭ ଉଠାଇ ପାରିବେ ଏବଂ କେଉଁମାନଙ୍କୁ ଏଥିରେ ଟଙ୍କା ମିଳିବ ନାହିଁ, ଆସନ୍ତୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ଜାଣିନେବା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ପୁଣି ଏହି ଯୋଜନା ମାଧ୍ୟମରେ ଏବେ 8.5 କୋଟି ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ପୁଣି ଏଥିରେ ଅଲରେଡ଼ି ସେହି ଷଷ୍ଠ କିସ୍ତି ବାବଦରେ ଟଙ୍କା ମିଳିସାରିଛି, ଯାହାକି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର। ଏବଂ ପୁଣି ଏହି ନଭେମ୍ବର ମାସରେ ପୁଣି 2 କୋଟିରୁ ଅଧିକ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ପୁଣି ଏଥିରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି, ଯାହାକି 2000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ। ତେବେ ଯେଉଁ ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏହି ପିଏମ୍ କିଷାନରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ପାଇନାହିଁ କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କ ନାମ ଥାଏ ଯଦି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଟଙ୍କା ନ ମିଳିଛି, ତେବେ ଆପଣଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟକୁ ଆପଣ ଶୀଘ୍ର ଚେକ୍ କରି ଆପଣ କରପ୍ସନ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ, କାହିଁକିନା ଏଥିରେ ପୁଣି ଏହି ନଭେମ୍ବର ମାସରେ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ ଟଙ୍କା ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି। ଏବଂ ଆପଣମାନେ ଶୀଘ୍ର ଆପଣଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟକୁ କ'ଣ ଭୁଲ ଅଛି ଦେଖି ଆପଣଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟକୁ ଫୁଲଫିଲ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ। ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି କୌଣସି ସନ୍ଦେହ ଅଛି ତାହେଲେ ଆପଣ 155261କୁ କଲ୍ କରି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ତଥ୍ୟ ପଚାରି ପାରିବେ କିମ୍ବା ଅଭିଯୋଗ କରିପାରିବେ। ନମ୍ବର 19 ଆସନ୍ତା 26 ତାରିଖରେ ସର୍ବଭାରତୀୟ ଧର୍ମଘଟ ଡାକରା। ଆସନ୍ତା 26 ତାରିଖରେ ସର୍ବଭାରତୀୟ ଧର୍ମଘଟ ଡାକରା ଦିଆଯାଇଛି। ତେବେ ଦେଶରେ ଶ୍ରମିକ, କୃଷକ, ଗ୍ରାହକ, ଛାତ୍ର, ଯୁବ, ମହିଳା, ଦଲିତ ଏବଂ ସଂଖ୍ୟାଲଘୁଙ୍କ ଉପରେ ଆକ୍ରମଣ ପ୍ରତିବାଦରେ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ଶ୍ରମିକ ସଂଗଠନ ଓ ସ୍ୱାଧୀନତା ଫେଡେରେସନ ପକ୍ଷରୁ ଏକ ବନ୍ଦ ଡାକରା ଦିଆଯାଇଛି ବୋଲି ଆବାହକ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ପଣ୍ଡା ସୂଚନା ଦେଇ କହିଛନ୍ତି। ତେବେ ଏହାକୁ ସଫଳ କରିବା ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ଶ୍ରମ ସଂଗଠନ ଏବଂ ସ୍ୱାଧୀନ ଫେଡେରେସନ ପକ୍ଷରୁ ରାଜଧାନୀରେ ରାଜ୍ୟସ୍ତରୀୟ ମିଳିତ ସମ୍ମିଳନୀ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଯାଇଛି।